हेलो गाइज, आज है रामनवमी की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। हम अभी जा रहे हैं मार्केट। चलिए आपको भी दिखाते हैं मार्केट में क्या काम है। मार्केट में हम जा रहे हैं कचिया कुटाने के लिए। आइए आपको भी दिखाते हैं यहाँ का नजारा। ये है नोगछिया का केबिन। यहाँ का फाटक अभी बंद है। ये है वो भैया जो लोहा का काम करते हैं। लगभग बहुत दिनों से ये काम कर रहे हैं और हमेशा की तरह हम इसी की दुकान पे आते हैं, जो कि अच्छा काम करते हैं। कचिया कुटाने के बाद हम आ गए हैं खेत, जहाँ मम्मी गेहूं काट रही थी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। तब तक के लिए राधे राधे।